देखिए स्पीकर हमारा आवाज़ रहा है दोस्तों। इसका मतलब ये है कि हमारा ये आईसी बिल्कुल ठीक है। तो ये आईसी हमारा ठीक है। अब अगर हम एम्पलीफायर आवाज़ करने लगेगा, आने लगेगा, तो आईसी हमारा ये बिल्कुल ठीक है, हमें इसमें आईसी बदलने की ज़रूरत नहीं है। हेलो दोस्तों, आपके एम्पलीफायर में आवाज़ नहीं आ रहा है, आप कैसे एक छोटी सी ट्रिक से एक झटके में अपने एम्पलीफायर को आवाज़ झट से ला सकते हैं, सिर्फ एक छोटे से पेचकस की मदद से। आप इसका फॉल्ट पकड़ लेंगे कि इसकी आवाज़ क्यों नहीं आ रही है और किस लिए नहीं आ रही। सिर्फ एक पेचकस आपको सिर्फ एक जगह से टच करना है और आप झट से जान जाएंगे कि हमारी आवाज़ क्यों नहीं आ रही है और कहाँ से इसमें फॉल्ट है। ज़रा सी इसकी आईसी भी आप पता कर पाएंगे कि आईसी इसकी ठीक है या नहीं ठीक है। जिस फॉल्ट को ढूंढने में आप अपना घंटों टाइम लगा देते हैं और आपको फॉल्ट नहीं मिलता कि इसकी आवाज़ कहाँ से ब्रेक है और क्यों नहीं आ रही, उस फॉल्ट को हम आपको 1 सेकंड के अंदर आपको बता देंगे कि इस फॉल्ट कहाँ से आ रही है, सिर्फ यही एक पेचकस की मदद से। तो फटाफट वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रिक से जुड़ी हुई आपको इतनी आसान जानकारी कहीं आपको नहीं मिलने वाली है। तो चैनल अभी से सब्सक्राइब कर दीजिए, आपको अगला वीडियो इससे अच्छा आपको वीडियो मिलता रहेगा हमारे इस चैनल पर। बहुत सी वीडियो पहले से हैं, तो अभी से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। बहुत से हमारे इलेक्ट्रीशियन भाई इसमें आवाज़ नहीं आती एम्पलीफायर में, तो उसका आईसी झट से बदल दे रहे हैं और आईसी बदलने के बाद भी इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। तो उनका जो आईसी लगा है, पता लगा आईसी उनका ठीक है, उसके बाद भी वो चेंज कर दिए और आवाज़ नहीं आ रही है, तो उनका पैसा भी गया और मेहनत जो एक्स्ट्रा लग रहा है और फॉल्ट ढूंढने में परेशानी हो रही है, वो अलग समस्या है। तो इस वीडियो में आपको इससे प्रॉब्लम का सॉल्व हम सोल्यूशन बताने वाले हैं कि आप जल्द से जल्द एक पेचकस की सहायता से आप पता करवाएंगे कि आपके आइडियो एम्पलीफायर 4440 की आईसी ठीक है या नहीं सही है और इसका आवाज़ नहीं आ रहा है, तो उसको कैसे आप सही कर पाएंगे। तो फटाफट बिना देर किए हुए हम इसके कवर को खोलते हैं और आपको झट से बताते हैं कि वो प्रॉब्लम का सलूशन आप कैसे करेंगे। तो इसके कवर को हम खोलते हैं। तो आप देख सकते हैं इसकी यही प्रॉब्लम है कि इसमें आवाज़ की प्रॉब्लम ज़्यादा होती है इस एम्पलीफायर में। तो हम आपको बताएंगे कि कैसे आप पता करेंगे कि आवाज़ सही है या नहीं है। तो इस आइडियो एम्पलीफायर के ज़रिए हम आपको अच्छे से समझाने की कोशिश करेंगे कि आप आईसी कैसे चेक करेंगे कि आपकी आईसी ठीक है या नहीं सही है, और आवाज़ अगर आपका नहीं आ रहा है तो कहाँ से वो फॉल्ट है। तो हम इसको आपको दिखा दे रहे हैं। ये डबल आईसी की ये प्लेट है 4440 की, और देखिए हमारा वायर वगैरह सब जुटा हुआ है। तो आप अपना आवाज़ ये वॉल्यूम का वायर जुटा रहे या ना जुटा रहे, बिना उसके भी आप चेक कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। तार छूटा भी है कोई समस्या नहीं। तो इसके लिए दोस्तों हमारा देखिए ये हमारा स्पीकर का है वॉल्यूम का आवाज़। तो ये हमारा स्पीकर इसमें से आउटपुट निकालता है जिससे हमारा स्पीकर बजता है। तो हमने स्पीकर का अपना वायर लगाया हुआ है, आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें क्या करेंगे कि हम इसमें लाइन देंगे तभी हमें पता लगेगा कि हमारा आवाज़ कहाँ से मिस कर रहा है या नहीं आ रहा है, या आईसी सही है या नहीं सही है, कैसे आप पता कर सकते हैं। सही है तब पर भी आप पता कर लेंगे, ख़राब है तब पर भी आप पता कर सकते हैं। तो इसको हम ऑन करते हैं। तो इसको ऑन करते हैं तो देखिए हमारा साउंड ऑन हो चुका है, हमारा ये एम्पलीफायर ऑन हो चुका है और स्पीकर में हमारे अभी आवाज़ नहीं आ रही है, क्योंकि हम अभी इसमें कोई प्रोग्राम नहीं सेट किए हैं। तो इसमें हम कैसे पता करेंगे कि हमारा ये आवाज़ आईसी सही है या नहीं सही है, आप आईसी कैसे पता करेंगे। और ये हमारा जो आवाज़ नहीं आ रहा है ये आईसी से नहीं आ रहा है या कोई और प्रॉब्लम समस्या है, तो वो दोनों चीज़ हमें पता चल जाएगा। अपना आईसी भी चेक हो जाएगा और क्या समस्या है वो भी चेक हो जाएगा। तो सबसे पहले हमें इस प्लेट को खोलना है, जो कि हम पहले खोल चुके हैं, और इसको खोल कर हम इसको पलट देते हैं। तो हम प्लेट निकाल दिए हैं उल्टा करके। तो आप देख सकते हैं इस प्लेट में आप सबसे ज़रूरी चीज़ आप इसको ज़रा ध्यान से देखिएगा कि इसमें 2 आईसी लगी हुई है। एक आईसी ये इधर है, एक आईसी इधर है, इस साइड है। तो दोनों साइड आईसी लगी हुई है। तो हमारा देखिए एक आईसी इसका है और दूसरे आईसी ये देख लीजिए नीला वाला तार जो गया है ये इसका है। तो हमें दोनों में पहले इसमें फिर इसमें लगा कर तार स्पीकर का बारी बारी चेक करना है कि आवाज़ आ रहा है या नहीं, कौन सा आईसी सही है कौन सा आईसी ख़राब है। हमारा आईसी भी दोनों चेक हो जाएगा। तो हम अलग अलग लगाएंगे। तो पहले हम इस साइड में लगाए हुए हैं, आप देख लीजिए ये इस आईसी में अपना स्पीकर लगाए हुए हैं। इसको चेक करने के बाद हम आईसी सही है या नहीं सही है, आवाज़ कहाँ से नहीं आ रहा है, उसके बाद हम अपना दूसरा आईसी इसमें लगा कर भी चेक करेंगे। तो पहले इसमें हम लगा चुके हैं, अब इसको हम चेक करते हैं। तो हमारा देखिए बाजा ऑन है।
अब बाजा ऑन है दोस्तों। बस अब आपको इस पेचकस की मदद से आप खूब आसानी से चेक कर सकते हैं। तो देख लीजिए आप कैसे हम चेक करते हैं। तो हमारा इस साइड लगा हुआ है स्पीकर का वायर इस आईसी में, तो इसके लिए आपको ध्यान देना है कि इस साइड इसे किनारे साइड से हमारा देखिए ये कुल आईसी का ये लेग लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। तो आप किनारे साइड से दूसरे नंबर का जो लेग है देखिए आप दिखा दे रहे हैं, 1 लेग 2 लेग, ये हमारा दूसरा नंबर का लेग है। तो आप इस दूसरे नंबर लेग का अब देखिए कि ये इसका वायरिंग कहाँ जा रहा है। तो देखिए ये वायरिंग आया है यहाँ आ गया। तो आप दूसरे नंबर लेग की वायरिंग से आप इसको ऐसे पेचकस लगाएंगे। देखिए स्पीकर हमारा आवाज़ कर रहा है। तो स्पीकर हमारा आवाज़ कर रहा है दोस्तों, इसका मतलब ये है कि हमारा ये आईसी बिल्कुल ठीक है। तो ये आईसी हमारा ठीक है। अब अगर हमारा नहीं बज रहा है तो हमें अपने इस वॉल्यूम को वायर को चेक करना होगा कि कहाँ से ये वायर छूटा है या नहीं छूटा है। आप इसको ऊपरी फॉल्ट आप चेक करेंगे, आपका ये एम्पलीफायर आवाज़ करने लगेगा, आने लगेगा। तो आईसी हमारा ये बिल्कुल ठीक है, हमें इसमें आईसी बदलने की ज़रूरत नहीं है। अब हमें क्या करना है, हमें अपना दूसरा वाला ये आईसी चेक करना है। इसके लिए हम क्या करेंगे, जो हम पीछे वायर अपना लगाए हुए हैं ये वायर, इस वायर को हम इसको बगल वाले में लगाते हैं। तो इसको हम पलट कर आपको दिखा दे रहे हैं, ये हरा वाले में लगाना है, नीला वाले में। तो इसको हम चेंज करते हैं स्पीकर का वायर। अब हम इसको इसमें से इसमें लगाएंगे। तो हमारी एक आईसी बिल्कुल ठीक हो चुकी है, आप देख सकते हो वो हमारी आईसी बिल्कुल ठीक थी। अब हमें अपने दूसरे आईसी में, इस साइड वाले आईसी में हम इसमें स्पीकर का वायर लगा चुके हैं। अब हमें ये आईसी चेक करना है कि हमारा आईसी ठीक है या नहीं है। तो बाजा हमारा ऑन है और आप वही ट्रिक हमें इसमें भी यूज़ करना है। तो एम्पलीफायर हमारा ऑन है और हम दूसरे आईसी का सेम वही प्रोसेस से चेक करने वाले हैं। तो जैसे हमने पहले वाली का आईसी का 2 नंबर का ये लेग हम चेक किए थे, सेम हमें वैसे ही इस आईसी के भी हमें 2 नंबर के लेग चेक करने हैं। तो इसको हम इस साइड से चेक करेंगे, हमेशा इस साइड से चेक होता है, आप देख सकते हैं। तो 1 नंबर 2 नंबर, तो 2 नंबर से हम इसको यहाँ लगाते हैं। अब देखते हैं कि हमारा स्पीकर कुछ साउंड वगैरह करता है कि नहीं। तो हमारा वायर सब जुड़ा हुआ है, हमारा एम्पलीफायर भी ऑन है और इसको हम लगा रहे हैं। तो देखिए इसके 2 नंबर पिन पर हमारा ये 2 नंबर ये देखिए 2 में जाकर जुड़ा हुआ है, अच्छे से आपको दिख रहा होगा। तो इसमें देखिए 2 नंबर करने पर हमारा कोई भी इसमें हैमिंग और आवाज़ नहीं आ रहा है, आइडियो का कोई आवाज़ नहीं आ रहा। तो ये हमारे वॉल्यूम का इनपुट लाइन है। तो इसका मतलब कि हमारा एक आईसी ये वाला ख़राब है और ये आईसी हमारा ठीक है। तो अगर इसमें आवाज़ आए तो आप समझ लीजिए आपका आईसी ठीक है, अगर आवाज़ नहीं आए तो समझ लीजिए आपका आईसी ख़राब है। तो कभी कभी क्या होता है, आवाज़ आता है और उसके बाद भी आवाज़ हमारी क्लियर स्पीकर की नहीं आती, तब पर भी आईसी हमारा ख़राब होता है। तो इसमें ज़रा भी आवाज़ नहीं आ रही, मतलब ये आईसी एकदम से ख़राब हो चुका है। इसको हम खोलकर बदल देंगे, नया 4440 आईसी लगा देंगे, तो हमारा ये एम्पलीफायर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो ऐसे आप भी चेक कर सकते हैं कि आपका एम्पलीफायर ठीक है या नहीं ठीक है, उसका आईसी ठीक है या नहीं सही है, आवाज़ आ रही नहीं आ रही। तो बहुत ही आसानी से आप अपने एम्पलीफायर के आईसी को और कनेक्शन को चेक कर सकते हैं। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलती है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।